नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस वीडियो में। आज हम आपके लिए लाए हैं फिलिप्स के इस ब्लूटूथ स्पीकर जो कि BT, इसका मॉडल नंबर है BT64A/94। आप देख सकते हैं। तो इसकी हम आपको टीयर डाउन वीडियो देने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमको इतने सारे स्क्रू ड्राइवर चाहिए जिसमें से हमको जिसका यूज रहेगा उसका प्रयोग करेंगे। तो सबसे पहले हमको इसको ओपन करना है। तो हम एक पतला सा नुकीला सा लेंगे इसका जो जाली है इसको निकालने के लिए। तो आप देख सकते हैं कि इसकी जाली ये ऊपर से ही ओपन होगा। आप देख सकते हैं। बस इसको आपको बारी बारी से इसमें डाल के ऐसे ऐसे करना है, हर कोने से कर देना है। आप देख सकते हैं। फिर इसको आपको इसको ओपन फिर करना है। देख सकते हैं आप कि ये ओपन हो गया है। इसके अंदर आप देखेंगे तो ये वाटरप्रूफ के लिए दिया गया है, एक प्लास्टिक्स का कागज़ है। चलिए इसको हम साइड में रखते हैं। अब आप देख सकते हैं इसके अंदर 6 स्क्रू है पड़े हुए हैं। इन सभी को रिमूव करना है हमको। तो हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से सबको खोलेंगे पहले। तो आप देख सकते हैं कि हमने सभी स्क्रूज को खोल दिए हैं। अब इसके बाद आपको इसके बैक पे अपने फिंगर से ही नाखून की मदद से ऐसे ऐसे करना है। और इसके बाद आपको थोड़ा जोर लगाकर थोड़ा सावधानी से, जो ज़्यादा जोर नहीं, हल्का जोर लगाकर। आधा खुल गया है। अब देख सकते हैं कि ये पूरा खुल गया है। अब देख सकते हैं कि इसके अंदर आपको एक बैटरी मिलेगा जो कि आप देख सकते हैं 500 mAh इस पर लिखा गया है, जो कि इसके बॉक्स पे लिखा गया है 1000 mAh। आप देख सकते हैं यहाँ पर 1000 mAh 3 वाट का स्पीकर ये है। आप देख सकते हैं। और बैटरी अंदर क्या मिला आपको, 500 mAh की बैटरी आपको मिला, यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर 2 स्पीकर दिए गए हैं, एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर। ये मुझे स्पीकर तो नहीं लगता है क्योंकि इधर भी कोई तार का कनेक्शन नहीं दिया गया है और इधर से तो मान लीजिए कोई है ही नहीं। ये स्पीकर है लेकिन ये रिफ्लेक्टर काम करता है, जब बंद रहेगा तभी आपको जनाएगा। तो अगर आपका बैटरी फुल गया हो तो आप इसको यहाँ से रिप्लेस कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मेरी एक बैकअप डाउन हो गया तो हमको इसी को लगाना है। आप देख सकते हैं कि इसमें ये जा नहीं रहा है, नहीं तो हम इसको भी लगा देते हैं। तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा कि इस दोनों खुडी को तोड़ना पड़ेगा और इसको प्लेन करना पड़ेगा, फिर इसको लगा के यहाँ पर चिपकाना पड़ेगा, तब जाके ये बैटरी इसमें फिट होगा। तो अब आप देख सकते हैं कि यही इसमें है जो इंटरनल चीज़ दिया गया है। यहाँ पर SD कार्ड लगाए हैं, आप देख सकते हैं। इसको निकाल सकते हैं यहाँ से। चलिए आपको इसको चालू करके एक डेमो दे देते हैं पहले। आप देख सकते हैं हमने इसको चालू कर दिया है। देखिए हम ब्लूटूथ से इसको कनेक्ट करा के आपको बजा के दिखा रहे हैं। देखिए ब्लूटूथ से कनेक्ट हो गया क्योंकि लाइट ब्लिंक नहीं कर रही है इसमें। आप देख सकते हैं कि अब गाना बजेगा। अब देख सकते हैं कि ये स्पीकर बहुत ब्लिंक कर रहा है, ये वाला कुछ नहीं कर रहा है। अब देखिए हम इसको गाना बजते हुए आप देख सकते हैं, इसको लगाएंगे हम। अब देखिए इसका आवाज़ परिवर्तन हो गया।
अब आप ध्यान से देखेंगे तो दोनों स्पीकर ब्लिंक करेगा। नहीं आपको वहीं भेजेंगे। देख सकते हैं आप दोनों स्पीकर ब्लिंक कर रहा है इसमें। अरे हम भेजेंगे ऊपर और सब ऊपर दोनों। लेकिन मेरा कहना है क्या पहनती है ड्रेस। तो उम्मीद है कि आपको ये टीयर डाउन वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करिएगा ज़रूर। और फिर इसको आपको सीधा वैसे ही आपको फिर से स्क्रू डाल के कस देना है। जितनी भी स्क्रू है आपको डालना है, सिंपली कस देना है आपको। बस थोड़ी सी सावधानी आपको बरतनी है, इसके बाद ये आराम से हो जाएगा। अभी मेरा बैटरी फूला नहीं था। अगर बैटरी फूल जाएगा या बैकअप डाउन हो जाएगा इसका, तो हम अपने में यही सैमसंग की जो 800 mAh की बैटरी है इसी को लगाएंगे। क्योंकि 500 mAh की बैटरी जब इतना बैकअप दे रहा था, तो अगर हम 800 लगा देंगे तो कितना बैकअप देगा, आप समझ सकते हैं। इसके बाद आपको इसकी जो जाली है इसको लगा देना है, सिंपली लगा के इसको पैक कर देना है। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।